Okay, so let's start the RERA session today. We'll be finishing of RERA in two videos. First video, then we'll be trying to cover up chapter 1, chapter 2, chapter 3, and chapter 4 a bit, and then we'll move forward. Okay, so two sessions mein ho jayega. I'll take 20 minutes or so in this session to get the glimpse of RERA relevant for examination. And let's start. The first phase which you need to take care of in RERA. It starts from here. This all scope, benefits, etc. But this all the summary part of RERA. Yahan se shuru hota hai aapka RERA. The first thing what we learn in RERA is definition. So first definition is advertisements. Inhone hume yahan pe kya sikhaya hai? Ke aap advertisement jab karoge to sell your property or land, plot, anything, right? So advertisement will include all kind of advertisement. That is advertisements like WhatsApps, social medias, etc. will be part of the advertisements too. So anything what you use to inform the people to buy your project, building, plot, etc., that will be called as advertisements. So that's something what you remember in the word advertisements. WhatsApp, Insta ko bhi yahan count kiya jayega. Agreement for sale, yani generally yahan pe jab property se baat kare wo under construction property ki baat karenge. Isiliye isko hum agreement for sale kehte hain, sale nahi kehte. It will be between whom? The buyer and seller. Seller यहाँ पे promoter होगा और buyer यहाँ पे allow T होगा. Now let's understand the meaning of the word allottee. So allottee here means what? Allottee means whom, to whom the property or building or the plot of it is allotted. Allottee पे थे हम लोग. Some, I just get messages because of some calls in between. तो अलॉटी कौन होता है? तो अलॉटी वो है जिसने प्रॉपर्टी बाय किया. अलॉटी वो भी होगा जो उससे बाय करेगा. अलॉटी वो भी होगा जो सब्सिक्वेंटली बाय करेगा. मतलब जब तक बिल्डिंग बनता नहीं है, आप खरीदते जाते हो और उसको किसी को बेच देते हो. अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी की बात हो रही है में, वो सबको अलॉटी माना जाएगा. तो यहाँ पे ये पार्ट कौन है जिसको हमने दिया, प्लस जो जिसने लिया प्रमोटर से, फिर उसके बाद वाले लोग यहाँ पे कवर हो रहे हैं. लेकिन इसके अंदर कौन काउंट नहीं होंगे? तो जिन्होंने भाड़े पे लिया है ऑन रेंट, उसको हम यहाँ पे काउंट नहीं करेंगे. क्वेश्चन आता है एग्जाम में सेकेंडरी सेल्स के लिए, वो अलॉटी माना जाएगा. एग्जाम में रेजिडेंशियल पर्पस के लिए अलॉटी माना नहीं जाएगा. अपार्टमेंट का मतलब क्या? अपार्टमेंट मीन्स वॉट? अपार्टमेंट मीन्स एनीथिंग like block, chamber, unit, flat, office, showroom, shop, ये सबको allotment. आप गोडाउन गोडाउन सबको अपार्टमेंट कहोगे. और इसके अंदर क्या ऐड होता है? तो इट्स बेसिकली इंक्लूड्स वन और मोर रूम्स ओके इन वन और मोर फ्लोर्स और एनी पार्ट थेरऑफ. ठीक है, तो ऊपर का पार्ट तो क्या है? शॉप, ऑफिस, फ्लैट, डवेलिंग, सब अपार्टमेंट है. लेकिन इंपॉर्टेंट है पर्पस, रेसिडेंशियल हो या कमर्शियल, दोनों का हम अपार्टमेंट कह सकते हैं. To conclude, for apartment covers everything. हर प्रकार की चीज अपार्टमेंट मानी जाएगी. You just use these words: block, chamber, dwelling unit, flat, office, showroom, shop, godown, premises, suite, tenement, unit, or by any other name means a separate and self-contained part of any more property, including one or more rooms. Or in those places located on one or more floors in the building or a plot of land used to be used for residential or commercial use, such as residential offices, shops, showrooms, godowns, business occupations, professions, or trade for any other type. तो आप बहुत clear होंगे इसमें कहीं word use याद रखना है वो residential या commercial, इसे उसको underline करके रखें. In addition to the names appearing here, apartment may be called by some other name also. So it's something is an inclusive definition, but important ये है कि residential commercial part में count किया जाएगा. आगे हम जाएंगे तो हमें देखना है carpet area. Carpet area के definition को आप देखो तो आपको इस चीज पे याद रखना था. Carpet area मतलब net usable area, build up मतलब carpet plus area of walls, and super build up मतलब बिल्डअप प्लस कॉमन एरियाज. मैंने आई थिंक सो आपके लिए एक रेफरेंस
इमेज ढूंढा था, जस्ट अ सेकेंड। Why to waste your time? यहाँ पे आप स्क्रीन पे देखो बच्चों, देखो the carpet area that is internal wall to wall area of the flat. तो यहाँ पे ये जो येलो शेडेड पोर्शन है आपके बेडरूम्स, टॉयलेट, किचन, डाइनिंग एरिया, ये आपका कार्पेट एरिया, इसको हम कहते हैं नेट यूजेबल एरिया। तो जब आप जाते हो बिल्टअप पे, बिल्टअप पे, तो बिल्टअप पे आप देखोगे कि क्या एड हो रहा है बिल्टअप एरिया में, आपके बालकनी की जगह, एक्स्ट्रा स्पेसेस, द सिंक्स एरिया टुवर्ड्स द सेम, ये वाला एरिया आपके कार्पेट एरिया के आगे बिल्टअप में ऐड होता है, जो आपके पार्ट के अंदर कवर होता है। मतलब आपकी जो इंटरनल वॉल्स है, दिस इज अ पार्ट ऑफ योर कार्पेट एरिया, आपके जो एक्सटर्नल वॉल्स है वो आपके कार्पेट एरिया में कवर नहीं होते, वो आपके बिल्टअप एरिया में कवर होते हैं। और जैसे आप सुपर बिल्टअप की बात करते हो, तो सुपर बिल्टअप के अंदर आपका लिफ्ट का लॉबी, आपके स्टेयर केसेस, ये सब टेरेस बैरेस, ये सब आपके सुपर बिल्डअप में कवर होता है। तो इट्स अ वेरी गुड इमेज विच एक्चुअली इट मेक्स यू आइडेंटिफाई द थ्री काइंड ऑफ एरियाज, बिल्डअप, सुपर बिल्डअप एंड कार्पेट एरिया। अब दिस इज व्हाट आई वाज ट्राइंग टू सर्च अप। एनीवेज, कमिंग बैक टू अवर कॉन्टेंट, यहाँ पे आप आपके कॉन्टेंट पे वो यहीं पे हम इसको वापस देखते हैं। कार्पेट एरिया में हम क्या कवर नहीं करेंगे, एक्सटर्नल वॉल एरिया, सर्विस शाफ्ट एरिया, बालकनी एरिया, वरांडा, पैसेज, ये सब आउट होगा, टेरेसेस आउट होगा, बट इंटरनल वॉल्स कवर होंगे। यही चीज को कार्पेट के बाद हमने कार्पेट एरिया बिल्डअप एरिया, इस कार्पेट एरिया प्लस एरिया ऑफ वॉल्स, सुपर बिल्डअप एरिया मतलब बिल्डअप एरिया प्लस कॉमन एरियाज, दैट इज योर स्टेयरकेसेस एंड ऑल दैट, दैट इज योर सुपर बिल्डअप। आई होप दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एंड यू हैव अंडरस्टूड द सेम आल्सो। कमेंसमेंट सर्टिफिकेट, यानी द मोमेंट यू गेट एन अप्रूवल फ्रॉम द कॉम्पिटेंट अथॉरिटी टू बिगिन द वर्क एज पर सैंक्शन प्लान। कॉमन एरियाज रिफर्स टू व्हाट? स्टेयरकेसेस, टेरेसेस, पार्क प्ले एरियाज, ओपन एरियाज, persons, premises for lodging, persons employed, जैसे वॉचमैन का जो एरिया हो उसको सोने की जगह जो दी गई वो आपके कॉमन एरिया में आती है, आपके जो इलेक्ट्रिक मीटर्स है, वाटर कनेक्शन है, वो सब भी आपके कॉमन एरियाज में आएगी। आपके लिए कम्युनिटी फैसिलिटीज के लिए कोई प्रेयर रूम बनाया हो, मंदिर मंदिर में, वो भी कॉमन एरियाज में काउंट की जाएगी। जैसे ही आपका प्रोजेक्ट खत्म हो जाता है, विल बी गेटिंग फ्रॉम द कॉम्पिटेंट अथॉरिटी सर्टिफिकेट, इसको हम क्या कहते हैं, कंप्लीशन सर्टिफिकेट कहते हैं, दैट इज फाइन। फैमिली के डेफिनेशन में हस्बैंड, आप हस्बैंड हो तो आपकी वाइफ, आपका माइनर सन, मेजर नहीं, आपकी बेटी, शादी नहीं हुई है तो जो आपके डिपेंडेंट, ये लोग आपकी फैमिली में काउंट किए जाएंगे। वी आर डेफिनेशन
आता है गैरेज। सी गैरेज का मतलब ये होगा कि आपका गैरेज का एरिया रूफ होना चाहिए, वॉल होना चाहिए, थ्री साइडेड वॉल होना चाहिए, तो ही वो गैरेज, अदरवाइज गैरेज नहीं है। रिमूवल प्रॉपर्टी इन द लैंड बिल्डिंग राइट्स राइट्स वेज लाइट्स और एनी अदर बेनिफिट अराइजिंग आउट ऑफ द लैंड, मतलब बिल्डिंग पेड़ जमीन तो है ही, बेनिफिट अराइजिंग आउट ऑफ मतलब ट्रीज वो भी आपका क्या माना जाएगा, रिमूवल प्रॉपर्टी। लिफ्ट से लेकर आपका सी राइट आपका बिल्डिंग वो भी आपका इमोबल प्रॉपर्टी कंसिडर किया जाएगा। तो वॉट इज इमोबल प्रॉपर्टी, द लैंड द बिल्डिंग एंड बेनिफिट अराइजिंग आउट ऑफ लैंड, मे बी वेल्स ले लो, कुएं हुए हुए वो भी क्या माना जाएगा, इमोबल प्रॉपर्टी माना जाएगा। नाउ वॉट इज नॉट अबाउट इमोबल प्रॉपर्टी, तो स्टैंडिंग क्रॉप ग्राफ्स थिंग्स अटैच टू लैंड अग्री टू बी सीवर वाला कॉन्सेप्ट, टिम्बर जो लकड़ा है जो टूटा हुआ है जो हम यूज करते हैं वो सब भी इमोबल प्रॉपर्टी नहीं। इंटरेस्ट रेट वुड बी सेम, इंटरेस्ट जिसने डिफॉल्ट किया आपके अलॉटी ने डिफॉल्ट किया हो या आपके बिल्डर जैसे प्रमोटर ने डिफॉल्ट किया, दोनों का इंटरेस्ट रेट सेम रहेगा। डज इंटरेस्ट डिफर, आंसर इज नो, इंटरेस्ट डज नॉट डिफर। इंटरनल डेवलपमेंट वर्क में क्या आएगा, वेस्ट मैनेजमेंट, कंजर्वेशन, वाटर कंजर्वेशन, रोड्स, फुटपाथ, वाटर सप्लाई, सीवेज, ड्रेनेज, ये सब चीजें आपके इंटरनल वर्क्स में आती है। मतलब जैसे बेसिक वो बीएमसी नॉर्मली डज ना कि सीवेज बारिश के पहले सब क्लीनिंग और ऑल दैट, वो आपका इंटरनल डेवलपमेंट वर्क में कवर होता है। ओसी मतलब परमिटेड ऑक्यूपेशनल सर्टिफिकेट, ओसी मिलने के बाद आपका बंदा मतलब अलॉटी वहां पे रहने जा सकता है। दैट इज व्हाट यू मीन बाय द वर्ड अलॉट, ऑक्यूपेशन, यू हैव अ राइट टू ऑक्यूपाई द प्रॉपर्टी नाउ, वो कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे एक सीसी और ओसी में फर्क क्या है, सी आपका एज पर द प्लान आपका काम खत्म हुआ है उसे हम कहते हैं सीसी। उसके बाद आपके यहाँ पे पानी का कनेक्शन, लाइट कनेक्शन ये सब आ चुके हैं तो आप रहने लायक बन जाओगे, उसको हम कहते हैं ओसी। तो ओसी के बाद आप रहने जा सकते हो। सीसी समथिंग वेयर कि आपका प्लान डेवलपमेंट प्लान में लिखा था उसे आपका बिल्डिंग रेडी हो चुका है, पर्सन में सब कुछ कवर हो जाए। यहाँ पे प्लानिंग एरिया का मतलब क्या होता है, प्लानिंग एरिया इज बेसिकली द एरिया और डेवलपमेंट एरिया व्हिच इज बेसिकली बीन defined by government or your competent authority as per town and country planning law. तो उन लोगों का एक basis होता है कि हर area को town planning के हिसाब से we have developed कितना space रखना चाहिए दो buildings के बीच में and all that stuff. तो that will be termed as planning area और उस planning area के हिसाब से ही day to day construction will be done. तो RERA अप्रूवल कहाँ पे होता है, RERA अप्रूवल वहाँ पे होगा जहाँ पे planning area में वो property cover हो रही है, उसके बाहर होगी तो वो कवर नहीं होगा, वो ऑप्शनल हो जाता है एज पर द RERA अथॉरिटी। मतलब इट वोंट बी बाइंडिंग डायरेक्टली, इट विल बी बाइंडिंग ओनली डायरेक्टेड बाय द अथॉरिटी, अदरवाइज RERA खाली पोलिंग एरिया के ही ज्यूरिसडिक्शन में वो कवर होगा। अब एक्सटेंशन आता है प्रमोटर का, प्रमोटर मतलब कौन, प्रमोटर मतलब वो जो प्रॉपर्टी को कंस्ट्रक्ट करे। सर ट्रू सर, उसके अंदर आपके क्या बोलते हैं और ऑल काइंड ऑफ कंपनीज, प्रमोटर के तो कौन कौन कवर होगा, तो प्रमोटर के अंदर यहाँ पे क्या होता है माडा, दैट इज योर गवर्नमेंट अथॉरिटीज, उनके हाउसिंग बॉडीज, कॉन्ट्रैक्टर्स, बिल्डर्स जिन्होंने राइट लिया कंस्ट्रक्ट करने का, वो सब भी प्रमोटर्स माने जाएंगे। क्या लिखा है इन्होंने, पर्सन कंस्ट्रक्टेड वो भी लिखा है, और इफ यू सी लैंड वन सच अदर पर्सन हु कंस्ट्रक्ट एनी बिल्डिंग और अपार्टमेंट फॉर सेल, अदर पर्सन हु एक्ट हिमसेल्फ एज अ बिल्डर, कॉलोनाइजर, कॉन्ट्रैक्टर, डेवलपर having power of money from the owner of land to do it, ये सबको क्या माना है, प्रमोटर। मतलब आप देखोगे जो बनाता है वो, अगर वो नहीं बना किसी और को दे रहा है बनाने को, तो वो someone who is constructing which is not covered up here but doing it for sale of public, वो भी यहाँ पे कवर किया जा रहा है। लेकिन इम्पोर्टेंट यहाँ पे ये है कि अगर रिडेवलपमेंट वर्क हो उतना ही काम करके दे रहा है जितना बोला गया था, वो प्रमोटर नहीं है, क्योंकि he is not selling it anything more to the outsiders. फिर स्टेट लेवल बॉडीज लाइक माडा एंड ऑल विल बी कॉल्ड एज प्रमोटर्स, डेवलपमेंट अथॉरिटीज विल बी कॉल्ड एज प्रमोटर, मतलब प्राइवेट पब्लिक सब कुछ कवर हो रहा है प्रमोटर के रेगुलेशन के अंदर। तुम यहां पे लिखे आए तब एक्ट कवर्स बोथ प्राइवेट एंड पब्लिक। रियल एस्टेट एजेंट मतलब जो बंदा किसी और के बिहाफ पे प्रॉपर्टी को खरीदने बेचने का काम करे उसे हम ब्रोकर कहेंगे, सबसे
बेसिक चीज। नौकर लोग खुश हो गए जब नौकर का नाम कोई लॉ में आ गया। रिजर्वेशन इज नॉट दैट इररिलेवेंट, तो छोड़ सकते हो आप। आता है टाइप्स नंबर टू, रिजर्वेशन ऑफ रेरा। रेरा के रिजर्वेशन के रेफरेंसेस के अंदर पहला आता है नो प्रमोटर शैल एडवर्टाइज मार्केट बुक सेल और ऑफर्स फॉर सेल। कुछ भी वो बेच नहीं सकता जब तक उसने क्या नहीं कर दिया हो, प्लानिंग एरिया का अपना प्रोजेक्ट को रजिस्ट्रेशन ना कर दिया हो विद रेरा। मैंने आपको बोला था प्लानिंग एरिया कई प्रॉपर्टीज को रेरा कवर करता है, रजिस्ट्रेशन के पहले आप बेच नहीं सकते। नंबर दो, आप काम शुरू कर सकते हो और आपको काम शुरू होने के 3 महीने के अंदर आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना चाहिए, 3 महीने के अंदर। सुप्रीम कोर्ट ऑब्जर्व दैट रेरा डज अप्लाई टू द प्रोजेक्ट व्हिच आर ऑलरेडी कंप्लीटेड और व्हिच परमिशन हैज बीन रिसीव्ड। सीसी मिलने के बाद रेरा एप्लीकेबल हुआ तो फिर उसके ऊपर रेरा अप्लाई नहीं होगा। यहाँ पर लिखा था प्लानिंग एरिया की बात, रेरा इज रेरा इन प्लानिंग एरिया इज मैंडेटरी, बट इन केस बियॉन्ड प्लानिंग एरिया में है तो फिर लोकल अथॉरिटी के कहने पे प्रमोटर के ऊपर रेजिडेंट का थोड़ा सा फोर्स हो सकता है, मतलब ऑप्शन हो जाएगा। खाली अपनी मतलब तो ही आपके लिए पर रेरा रेलेवेंट रहेगा। तो ये आता है आपका एग्जेम्पशन। तो रेरा कौन से लेवल पे अप्लाई नहीं होगा, जब आपके लैंड का एरिया डेवलप डज नॉट एक्सीड 500 स्क्वायर मीटर्स और द नंबर ऑफ अपार्टमेंट प्रपोज टू बी डेवलप डज नॉट एक्सीड 8 इंक्लूसिव ऑफ ऑल फेजेस। फेज वाइज करोगे तो सब फेज में से कितना हो रहा है, मैक्सिमम 8 तो चलेगा। आपका एरिया 500 स्क्वायर मीटर के कम डेवलप करे तो चलेगा। सीसी मिल चुका है तो अभी आपको नहीं करने की जरूरत है, और आप रिडेवलपमेंट प्रोजेक्ट कर रहे हो और आप कोई नया चीज बेचने नहीं वाले हो, डज नॉट इन्वॉल्व आउटसाइडर्स, तो रेरा अप्लाई नहीं होगा। ये आपका एग्जेम्पशन था, बहुत इंपॉर्टेंट इन एग्जेम्पशन यहाँ पे आता है जो आपको याद रखनी चाहिए, एक्सपेरिमेंटल वाला, एक सीसी वाला और एक रिडेवलपमेंट वाला फेस। ये आता है रजिस्ट्रेशन की बात, एंड फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ द सेम पहला पढ़ा था बच्चों, प्रमोटर्स टू मेक एप्लीकेशन फॉर, ये यहाँ से सब टाइम पास शुरू होगा। मैं आपको फटाफट बता देता हूँ, एक तो आपको यहाँ भी याद रखना है कि डॉक्यूमेंट्स कौन से अटैच करने पड़ेगी जब रजिस्ट्रेशन करने जाओगे इस प्रमोटर। तो ब्रीफ डिटेल ऑफ द एंटरप्राइज, प्रोजेक्ट, कॉपीज ऑफ अप्रूवल्स एंड कमीशन सर्टिफिकेट, आपका प्लान, सैंक्शन प्लान, आपका लेआउट प्लान, डेवलपमेंट वर्क जो आपने करे हो वो, लोकेशन डिटेल्स ऑफ द प्रोजेक्ट, डिमार्केशन पूरा क्या, ग्राउंड कहाँ, गार्डन कहाँ पे, जिम कहाँ पे, बिल्डिंग कहाँ पे, फ्लैट कहाँ पे, वॉट एवर, ये सब आपका फॉर्मेट ऑफ अलॉटमेंट अग्रीमेंट फॉर सेल, कन्वेंस डी, कार्पेट एरिया कितना होगा हर प्रोजेक्ट के, फॉर बैलेंस का एवरीथिंग, कार्पेट एरिया, बिल्डअप एरिया, सुपर बिल्डअप एरिया, कैरेजेस कितने होंगे, एजेंट्स कौन से हैं आपके, कॉन्ट्रैक्टर्स कौन है, ये सब का सब छापा छापी देना है आपको वहाँ पे। याद है एफिडेविट की बात, आपको एक एफिडेविट साइन करके देना है जहाँ कि हमारे लैंड के ऊपर के कुछ सब कुछ ठीक साके। उसमें तो एफिडेविट एक है कि आप कितना पैसा यूज कर सकते हो, 70% ऑफ द अमाउंट रियलाइज्ड ऑन द रियलाइज्ड प्रोजेक्ट फ्रॉम द अलॉटीज फ्रॉम टाइम टू टाइम शैल बी डिपॉजिटेड इन अ सेपरेट बैंक अकाउंट, तब 70% ऑफ द मनी रिसीव्ड शैल बी इन द रेरा अकाउंट, बाकी पैसे आप स्पेंड कर सकते हो आपके खुद के मन के ऊपर। और ये पैसे जो है वो आप विड्रॉ तब कर सकते हो जब आपका काम खत्म होते जाए, दैट इज कॉल्ड प्रोपोर्शन टू द परसेंटेज ऑफ। तो आप धीरे धीरे काम करते जाओ तो ही आप 30% पैसे यूज कर सकते हो, बाकी 30% आप यूज कर भी कर सकते हो। फिर आप यूज करने के लिए आपको किसी का सर्टिफिकेशन लगेगा, सीए का, इंजीनियर का, आर्किटेक्ट का, और इट शुड बी प्रोवाइडेड एट द मोमेंट ऑफ गेट दिस अकाउंट ऑडिटेड विद इन पीरियड ऑफ 6 months। ये सब काल्पनिक बातें हो गई है आज के जमाने में। आई होप दिस इज रिलेवेंट, अंडरस्टूड एंड अलाइंड पार्ट टू इट। क्वेश्चन नंबर 13 एंड एग्जांपल 13 को आप पढ़ना, मैं अभी रेफर नहीं करूंगा क्योंकि यही चीज ऊपर पढ़ी है हमने, आप लोग एक बार नजर मार लेना पॉज करके। ये आता है ग्रैंड ऑथराइजेशन, तो अथॉरिटी को बोला गया है कि 30 दिन में रजिस्ट्रेशन कर देने का या फिर रिजेक्ट कर देने का इन राइटिंग, एंड रिजेक्ट करने से पहले आपको अपॉर्चुनिटी और दे देने का।
अगर 30 दिन में रिजेक्ट भी नहीं किया और एक्सेप्ट भी नहीं किया तो डीम्ड रजिस्टर माना जाएगा 7 दिन के अंदर। फिर आपके रजिस्ट्रेशन जो आपको मिला है 4 साल 5 साल चीज जितना आपने बोला था उसी आपको मिल गया, पर कुछ रीजन से आप नहीं कर पाए वो काम पूरा उस टाइम पे, मतलब उसको कहते हैं फोर्स मेजर, बाढ़ आ गई, कोविड आ गया, वॉट एवर, तो आपको एक्सटेंशन मिल सकता है। पर एक्सटेंशन का टाइम कितना नहीं होना चाहिए, नॉट मोर देन 1 ईयर, इट विल नॉट बी मोर देन 1 ईयर। और अगर आप रिजेक्ट करें उसकी एप्लीकेशन टू एक्सटेंशन तो उसके लिए आपको अपॉर्चुनिटी देनी पड़ेगी। अगर रिवोक कर दिया तो रिवोक के ग्राउंड क्या है, मेड अ डिफॉल्ट इन एनीथिंग डन एज पर द लॉज, वायलेटेड द टर्म्स एंड कंडीशंस, अगर कोई फॉल्स स्टेटमेंट कहा है, रिप्रेजेंटेड बाय द बॉस हैज गिवन बाय द प्रॉमिस मेड अबाउट व्हिच इज फॉल्स मिसलीडिंग, और मेड एन एडवर्टाइजमेंट व्हिच इज नॉट ऑफर्ड बाय देम, जिम होगा, गार्डन होगा, जकूजी होगा, कुछ नहीं है, ऐसा कुछ भी प्रैक्टिस किया तो आपका लाइसेंस रिवोक हो सकता है। रिवोक करने से पहले आपको 30 दिन का नोटिस दिया जाएगा, उसके बाद आपको जीवन देने के बाद आपका अगर लाइसेंस रिवोक हो गया तो आप अभी वेबसाइट एक्सेस नहीं कर पाओगे, ब्लॉक हो जाएगी, बाकी काम सेक्शन 8 के हिसाब से किया जाएगा, हम 8 में देखेंगे, आपका अकाउंट फ्रीज हो जाएगा और इंटरेस्ट ऑफ पब्लिक के लिए जो भी और कुछ करना है वो सब किया जाएगा। ठीक है, वापस सेम थियोरी एग्जाम्पल 15-16 आपको रेफर करने चाहिए, एक बार पॉज करके और एक बार पढ़ लो, आपको समझ में आ जाएंगे, सेम थियोरी वापस आ रही है। और इज ऑब्लिगेशन अथॉरिटीज कॉन्सिक्वेंट अपॉन लैप्स, तो जैसे ही लाइसेंस रिवोक हो जाता है, यहाँ पे आई हैव जस्ट मिस्ड टू मेक अंडरलाइन हियर, द अथॉरिटी मे कंसल्ट गवर्नमेंट टू टेक एक्शंस एज इट मे डीम फिट, इंक्लूडिंग द कैरिंग आउट ऑफ द रिमेनिंग डेवलपमेंट वर्क बाय कॉमन अथॉरिटी और बाय एसोसिएशन अथॉरिटीज और इन एनी अदर मैनर। कौन करना चाहेगा ये काम पूरा, सोसाइटी को बना के देते हैं, सोसाइटी वाले कर लेंगे, अथॉरिटीज वाले बाहर लोग, हम लोग करके देते हैं एज अ रेरा अथॉरिटी, या हम किसी को आउटसोर्स कर देंगे। ठीक है, और ये डिसीजन कब दिया जाएगा, अपील फाइल नहीं हुई है तो टाइम में अपील फाइल होने के बाद ये डिसीजन लिया जाएगा। will be having a right to decide काम आगे करवाना है या नहीं, तो ऑलरेडी सेंसर मिला हुआ राइट टू सो। नेट क्या कहना चाह रहा है कि अगर हम इनकम्प्लीट है, काम पूरा हुआ नहीं, तो लेट्स डिसाइड इट हाउ डू यू डू इट, दैट इज व्हाट इज बीन द रोल ऑफ सेक्शन 8, कि हम काम खत्म करें, पैसा जो पड़ा है उसको यूटिलाइज करेंगे, आपके काम खत्म करें, आपको पूरा काम फिर हो जाए। दिस इज द फर्स्ट फेज गाइस, यहां से शुरू करेंगे हम लोग रजिस्ट्रेशन ऑफ रियल एस्टेट एजेंट्स। I'm taking this into second video, not in this video. Already highlighted that we नहीं करना है. This is the most important part of RERA according to me. Page number 2.36 तक का. I don't think it will take you more than 25 minutes to revise it. ठीक है? Today itself you'll get one more video. That is for sure. And finish your RERA. Take care. Bye.